नेता कांग्रेस समर्थित इलाकों में आकर जो भारतीय जनता पार्टी अहमदाबाद मुंसिपल कारपोरेशन में प्राथमिक सुविधा तो अहमदाबाद शहर की जनता को दे नहीं सकता एक महीने में लाखों की तादाद में फरियाद सड़कों की बात हो गटर की बात हो स्टोम वाटर की बात हो पीने पानी की बात हो कहीं ना कहीं अहमदाबाद शहर की जनता लाखों की तादाद में फरियाद करती है लेकिन भारतीय जनता पार्टी अहमदाबाद मुंसिपल कॉरपोरेशन में बैठकर सिर्फ पक्षपात कर रही है बुलडोजर वाली नीतियां चला रही है कहीं ना कहीं गरीब विस्तारों में जाकर अपने बुलडोजर चलाती है उन गरीबों को मकान देने में नहीं आते दस दिन पहले नोटिस दी जाती है और तोड़ दिया जाता है ऐसे कई किस्से एक महीने में और पिछले दो महीने में सामने आए हैं आज कांग्रेस पार्टी ने इस बात का विरोध किया है कि ऐसे कई विस्तार जो भारतीय जनता पार्टी को ऐसा लगता है कि उन्हें वोट नहीं देते तो वहाँ जाकर बुलडोजर चलाती है लेकिन कांग्रेस पार्टी का ये मानना है कि पिछले दो वर्ष से भारतीय जनता पार्टी इम्पैक्ट फी लेकर आई हुई है उस इम्पैक्ट फी में सितेर हज़ार से ज़्यादा अर्जियाँ अहमदाबाद शहर की जनता ने इम्पैक्ट में की गई है जिसमें चालीस हज़ार इम्पैक्ट फी को रिजेक्ट जो एप्लीकेशन थी उसमें अहमदाबाद कॉरपोरेशन ने उन्हें रिजेक्ट कर दिया गया है कांग्रेस पार्टी ने आज सदन में अपनी मांग की गई है कि सिर्फ पर्टिकुलरली कोई एरिया को टारगेट ना किया जाए यदि डिमोल्यूशन आप बात करते हो तो ऐसे कई विस्तार है जिसकी टीपी नहीं खुली गई है जिसकी री अभी तक अमल नहीं हुआ है कॉरपोरेशन के प्लॉट पे दबाण किया गया है लेकिन भारतीय जनता पार्टी कहीं ना कहीं जब वोट बैंक की राजनीति करती हो और जहां पर उन्हें लगता है कि यहां पर वोट नहीं मिलता और वहां पर बुलडोजर चलाती हो तो कांग्रेस पार्टी ये समझती है कि आने वाले समय में कांग्रेस पार्टी भी ऐसे कामों को लेकर हाईकोर्ट में जाएगी और पी दाखिल करेगी लेकिन कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी किसी का आसियाना तुड़ाना नहीं जानती कांग्रेस पार्टी ने आज सदन में भी कहा है कि चालीस हजार जो काम इम्पैक्ट फी में रिजेक्ट किए गए हैं उन्हें कोई रूल्स लाकर उन्हें भी पास किया जाए उन्हें भी कहीं ना कहीं इम्पैक्ट फी में एक्सेप्ट किया जाए क्योंकि कांग्रेस पार्टी वोट बैंक की राजनीति नहीं करती कांग्रेस पार्टी अहमदाबाद शहर की जनता के हित के लिए खड़ी है यदि कोई कांग्रेस को वोट नहीं देता उन्हें भी कांग्रेस पार्टी का समर्थन रहता है लेकिन भारतीय जनता पार्टी जो गरीब विरोधी अपनी जो नीति अपना बैठी हुई है उसको चैलेंज देने का काम आज कॉरपोरेशन के बोर्ड में कांग्रेस पार्टी ने किया है કે આપણા કોર્ટે ખૂબ ગંભીર નોંધ લીધી હતી અને આ દૂર કરવા માટેની ટકોર પણ કરી હતી અને જે કંઈ દૂર કરવામાં આવ્યા છે કાયદાના આપણા જીડીસીઆરના તમામ નીતિ નિયમોને આધીન રહીને છોડવામાં આવ્યા છે અને કોઈ પણ ચોક્કસ વિસ્તારને ટાર્ગેટ નથી આવતો વોર્ડની અંદર પણ આજે 250 મકાનો દુકાનો તોડવામાં આવી રહી છે હમણાં જ વસરાલની વાત છે ઓળવની વાત છે ઓ સાહેબ તો કે ભી બોલો તોડોગે आज आप कबूल लीजिए माननीय कांग्रेस पार्टी का कोई विरोध नहीं कर सकते माननीय कोर्ट की बात मेरे प्रकाश भाई बहुत अच्छे भाई है मैं राजनीति टिप्पणी नहीं करना चाहता लेकिन मैं कहना चाहता हूँ भाई से चर्चा करना मेरे भाई है मैं कभी मैं बोलता चाहूंगा माननीय मेयर श्री लीगल कमेटी का काम होता है कि अहमदाबाद म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन में जो केस चल रहे हैं उस पर चर्चा की जाए हजारों केस पेंडिंग में चले मेरे भाई बांध कामों में पड़े हुए चेयरमैन का काम होता है कि जो लीगल के केस है उस पर ध्यान दिया जाए नल गटर पे जा के बिल्डिंगों को सील करने का कार्य कर रहे हैं ये मेरे पुराने साथी है मैं इन पर ज्यादा टिप्पणी नहीं करूंगा लेकिन मेरे बीच में खड़े हुए में तो मैंने बताया कि

કોર્ટ કે એની અંદર ચાલી રહ્યો છે અને કોર્ટની અંદર દાવો પેન્ડિંગ છે જેની અંદર કોઈ પણ પ્રકારનો ફેલ હતો અને એક કેસ ધ્યાનમાં આવે ત્યારે લીગલ કમિટીના ચેરમેન તરીકે મારી ફરજમાં આવે છે કે જે કેસો પેન્ડિંગ છે એની અંદર યોગ્ય કાયદા અનુસાર કાર્યવાહી કરવામાં આવે છે અને એ કાયદા અનુસારની કાર્યવાહી તમને ગેરકાયદેસર લાગે છે અને તમે હમણાં સદનમાં કહ્યું કે અમે કોર્ટની અંદર પણ પીઆઈએલ કરીશું તો કરવી જ જોઈએ હું આપને આમંત્રણ આપું

अहमदाबाद म्यसिपल कॉरपोरेशन की सामान्य सभा महीने में एक बार मिलती है जिसमें प्रजा की प्राथमिक सुविधा की तो बात नहीं की जाती लेकिन आज भारतीय जनता पार्टी बड़े चौंकाने वाला प्रस्ताव सामने लाई वन नेशन वन इलेक्शन का प्रस्ताव लेकर आई और ये कहा गया कि इससे देश को बहुत फायदा होगा इस प्रस्ताव का कांग्रेस पार्टी ने विरोध किया है और कांग्रेस पार्टी का सेंट्रल दिल्ली से लेकर पूरे समग्र देश में इस वन नेशन वन इलेक्शन के मुद्दे पर अपना विरोध रहा है और कांग्रेस पार्टी का कहना है कि इससे किसी का फायदा नहीं होने वाला है सिर्फ एक पार्टी और एक व्यक्ति का फायदा होने वाला है भारतीय जनता पार्टी का ये कहना था कि इससे आर्थिक फायदा होगा लेकिन कांग्रेस पार्टी ये मानती है कि आर्थिक कोई फ़ायदा नहीं है यदि आप सब इलेक्शन को एक करिए या सभी इलेक्शन को साथ में करिए सुरक्षा बल एक इलेक्शन में आप करोगे तो सुरक्षा बल हो ईवीएम पैड्स हो बूथ लेवल की तैयारी हो कहीं ना कहीं इसमें भी बहुत ज़्यादा खर्च होने वाला है कांग्रेस पार्टी ने आज अहमदाबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में इस प्रस्ताव का विरोध किया है

બસો બાર ની નોટિસ આપી ત્યાં અંદર રોડ ને ખુલ્લા કરવામાં આવતા હોય છે કોઈ પણ વિસ્તાર હોય દાખલા તરીકે મેટ્રો રેલ ની અંદર ત્યાંના બફ્ટેન્ડ આગળ થી ત્યાં બજારની અંદર કપાત કરવામાં આવી આઈઆઈએમ નો એરિયા છે વસ્ત્રાપુર નો

सिंपल लॉरी सामंत जरूरी पड़ी कांग्रेस ने चलो वन नेशन वन इलेक्शन एक राष्ट्र एक चुटनी जो एक समय था પરિણામે પાર્લામેન્ટ લોકસભાની ચૂંટણી અને રાજ્યસભાની ચૂંટણી જો એક સાથે યોજવામાં આવે તો નાણાંનો ઘણો બધો બચાવ થઈ શકે છે નાણાંનો વ્યય થાય નહીં અને આ જે રૂપિયા જે બચે એ દેશના વિકાસના કાર્યમાં રાજ્યના વિકાસના કાર્યમાં તદ ઉપરાંત આપણે વાત કરીએ કે જ્યારે ઇલેક્શન અલગ અલગ ટાઈમે હોય ત્યારે આદર્શ આચારસંહિતા અમલમાં હોય છે પરિણામે આચાર આચારસંહિતાને કારણે કેટલાક જે વિકાસના કામો છે એ ડીલે ચાલતા હોય છે અને ઘણી વાર તેના ભાવ વધારા પણ આપવા પડતા હોય છે અને તદ ઉપરાંત જે સુરક્ષા ભાવો છે ચૂંટણી દરમિયાન સુરક્ષા માટે એ લોકોને તૈનાત કરવા પડે છે એ લોકોને એક શહેરમાંથી બીજા શહેરમાં એક રાજ્યમાંથી બીજા રાજ્યમાં જવું પડતું હોય છે પરિણામે વન વાત કરીએ કે કોર્પોરેશન અમદાવાદ મહાનગર સભામાં આ બિલને સમર્થન આપીને મંજૂર કરવામાં આવ્યું છે પરિણામે દેશનો જો પ્રગતિ રાજ્યની પ્રગતિ આજે રૂપિયા બચશે એને કારણે આપણે વાત કરીએ કે દેશ અત્યારે ત્રીજા આર્થિક સ્થાન પર જઈ રહ્યું છે એના કરતાં પણ વધારે આર્થિક સ્થાન પર જઈ શકે